Good morning. Hey my dear learners, I hope that you all are fine and safe at your places. Welcome to your English class. So what are we going to do today? Today we'll do different sounds of letter Y. Okay? जो letter Y होता है उसकी बहुत सारी different sounds होती हैं. ठीक है? Mainly 3 sounds होती हैं उसकी. तो आज हम 2 sounds देखेंगे. कौन कौन सी साउंड होती है वो देखेंगे. तो सबसे पहले here is the letter Y and Y is for yak, yellow. पर आप देख रहे हो मैम ने इसके नीचे लाइन ड्रॉ की है, यहाँ पे भी और यहाँ पे भी. जहाँ पे भी हमारा लेटर Y आ रहा है मैंने वहां पे नीचे लाइन ड्रॉ की है. वो क्यों? क्योंकि यहाँ पे लेटर Y जो है वो बिगिनिंग में आ रहा है, शुरू में आ रहा है, और यहाँ पे एंड में आ रहा है. तो हमें आपको पता है जो लेटर Y है जब वो बिगिनिंग में आता है तो उसकी साउंड क्या होती है? उसकी साउंड होती है य, एज इन याक, येलो. ओके, तो यहाँ पे साउंड कैसी होगी? य. जब भी Y बिगिनिंग में आएगा तो उसकी साउंड होगी य. बट जब भी Y एंड में आएगा तो उसकी साउंड कैसी होगी? आई की साउंड आएगी. ठीक है, इसीलिए हम Y को कभी कभी सेमी वॉवल भी कहते हैं. ठीक है, क्योंकि जो Y है यहाँ पे उसकी साउंड कैसी आएगी? आई की. जैसे ड्राई, क्राई. तो यहाँ पे Y की साउंड कैसी आ रही है? आई. ओके, तो ये 2 साउंड्स है Y की. जब बिगिनिंग में Y आएगा तो साउंड आएगी य, और जब एंड में आएगा Y तो साउंड आएगी आई की. ओके, एज इन ड्राई. डियर लर्नर्स, आज हम एक एक्टिविटी करेंगे. एक्टिविटी का नेम है वर्ड सॉर्ट. ओके, सो एज यू कैन सी हियर, जब भी बिगिनिंग में लेटर Y आएगा तो उसकी साउंड क्या आएगी? य. ओके, और जब भी एंड में लेटर Y होगा तो साउंड आएगी आई की. ओके, तो अब हम वर्ड्स देखेंगे. सी, हियर इज द वर्ड ड्राई. तो यहाँ पे Y एंड में आ रहा है तो इसकी साउंड क्या आएगी? आई. तो ये किसके नीचे जाएगा? यहाँ पे, ड्राई. ओके, नाउ हियर इज अ वर्ड सी. यहाँ पे जो है Y बिगिनिंग में है तो बिगिनिंग में होगा तो साउंड कैसी आएगी? य, एज इन योर, योर. यहाँ पे Y एंड में है तो साउंड आएगी आई, क्राई. बिगिनिंग में Y है तो साउंड आएगी य, येलो. फ्लाई, यू, यस, वाई. ओके, तो अब आपको पता चल गया हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे कौन से वर्ड में हमने कौन से साउंड को रीड करना है. जब भी Y आपका एंड में आएगा तो उसकी साउंड आएगी आई की. ओके, ड्राई, क्राई, फ्लाई, वाई. और जब भी बिगिनिंग में होगा तो आपकी साउंड आएगी य, योर, येलो, यू, यस. ओके, so dear learners, now you know that how to differentiate the sound of Y. Okay, now thank you so much my dear learners. Keep practicing, keep reading, and I'll see you another time. Bye bye.